सब्सक्राइब कीजिए मेरे YouTube चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए हर नए वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, अगर आप अपनी आवाज़ इको में रिकॉर्ड करना चाहते हैं और इको साउंड अगर आप आजमाना चाहते हैं और अगर आप चाहते हैं कि नहीं मेरा साउंड जो है इको में ज़्यादातर रिकॉर्ड हो, तो इसके लिए हमें बहुत सारे मिक्सर, बहुत सारे साउंड सिस्टम की ज़रूरत पड़ती है, तब जाके हमारा आवाज़ इको में कन्वर्ट होता है। मैं आपको एक ऐसे ऐप के बारे में बताऊंगा जहां से आप फ्री में आप ये इको का बेनिफिट ले सकते हैं और ये बहुत ही ज़बरदस्त ऐप है। इसमें जब आप अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करोगे तो आपको यकीन नहीं होगा कि ये आवाज़ आप ही का है। और इसमें मैं आपको गा के भी दिखाऊँगा और चेंज करके भी दिखाऊँगा कि किस तरह से ये ऐप काम करता है। दोस्तों, अपनी आवाज़ रिको में रिकॉर्ड करने का ये एक बहुत ही बेहतरीन ऐप है। आप इस ऐप को इस्तेमाल कीजिए और अपनी आवाज़ को आप कई तरह की क्वालिटी में चेंज कर सकते हैं और बहुत ही अट्रैक्टिव अपनी आवाज़ को आप बना सकते हैं। तो इसमें मैंने पहले कुछ रिकॉर्ड किया है, मैं आपको पहले दिखाता हूँ एक दो सॉन्ग जो मैंने रिकॉर्ड किया है। कि उम्मीद करता हूँ कि आपको ये अच्छा लगेगा। तो ये दोस्तों, ये इको में रिकॉर्ड किया हुआ आवाज़ है और इसे आप भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और भी तरह का चेंज कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या है, आप प्ले स्टोर पे चले जाइए। प्ले स्टोर पे एक ऐप है, आप सर्च कीजिए ECHO इको। ये आपका फर्स्ट में ही आ जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे। ये फर्स्ट में आपका जो दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। आपको इसे डाउनलोड कर लेना है, कुछ परमिशन अलाउ का कर दीजिएगा। उसके बाद आप इस ऐप को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप इसमें कुछ सेटिंग रहता है करने का, आप उससे 3 डॉट ऊपर में जो है यहाँ पे क्लिक करके आप सेटिंग कर सकते हैं। आप सेटिंग में जा करके इसको सेटिंग करना है। साउंड इफेक्ट यहाँ पे ऑफ है, आपको इसे ऑन कर देना है। उसके बाद इको वॉल्यूम जो है, इको वॉल्यूम अगर आपको अच्छा क्वालिटी का साउंड चाहिए तो आप 40 से 60 के बीच में रखेंगे। अगर आपको अच्छा इको चाहिए तो इसे आप 60% कर देंगे। बाकी इको डिले जो है इसको आप 5 सेकंड है, इसको आप 2 सेकंड 0.2 सेकंड पे आपको रखना है। ये सेटिंग करने के बाद आप चाहते हैं कि आप यहाँ पे एक रिकॉर्ड का जो बटन दिया हुआ है, ये आप चाहते हैं कि इसे प्रेस करके रख के रिकॉर्डिंग करें या एक बार प्रेस कर दें रिकॉर्डिंग होती रहे। अगर आप ये करना चाहते हैं तो सेटिंग में जा करके एक सेटिंग और आपको कर देना है, टैप टू रिकॉर्ड। इससे क्या होगा कि ये आपका सेटिंग हो जाएगा और इसके बाद आप अपनी आवाज़ यहाँ पे रिकॉर्ड कर सकते हैं। जैसे मैं आपको रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ, वही गाना जो आपको अभी आपने सुना। सॉरी, ये परमिशन कुछ मांग रहा है, वो परमिशन देना है। अब मैं यहाँ पे आपको रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। रूठ गई गुलशन से बहारें, रूठ गई गुलशन से बहारें, किससे बात करें, हाँ किससे बात करें। चलिए, इतना सा रिकॉर्ड किया। अब मैं इसे इको में सुनता हूँ। सॉरी, इस गाने को आप सेव भी कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। चलिए, फिर दूसरा गाना मैं आपको सुनाता हूँ। समा है सुहाना सुहाना,
नस में जहाँ है, किसी को किसी की खबर ही कहाँ है। हर दिल में देखो मोहब्बत जवां है। इसके बाद इसे आप स्टॉप कर देंगे। स्टॉप करेंगे तो ऊपर में आपका एक स्टार आता है। अगर आपकी रिकॉर्डिंग अच्छी हुई है, अगर आपने ये गाना अगर अच्छे से रिकॉर्ड किया या अपनी वॉइस को अच्छा से रिकॉर्ड किया, आपको उम्मीद है इसे दोबारा हमें रिकॉर्ड नहीं करना है, इसे सेव करना है, तो इस स्टार पे आपको क्लिक कर देना है। इस स्टार पे आप क्लिक करेंगे तो ये रेड हो जाएगा और ये जाके आपका सेव हो जाएगा। अब आप इसे चाहें फिर से सुनने के लिए तो आप यहाँ पे ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करेंगे। 3 डॉट पे क्लिक करने के बाद आप सेटिंग में रिकॉर्डिंग में जाएंगे। रिकॉर्डिंग में जाएंगे, आपका सॉन्ग यहाँ पे शो करेगा। आप इस पर क्लिक करेंगे और नीचे यहाँ पे आप देखेंगे एक बटन दिया है रीलोड का, इस पर आप क्लिक करेंगे, ये आपका सॉन्ग यहाँ पे आ जाएगा। इसे आप रिप्लाई करके फिर से सुन सकते हैं। चलिए, अब इस आवाज़ को अगर आप और चेंजिंग करना चाहते हैं तो आप सेटिंग में जाइए। सेटिंग में जाने के बाद आप इको को जो है 60 है, आप इसे 40 कर देंगे। इससे क्या होगा कि इको थोड़ा कम हो जाएगा। फिर इसको सुन के देखते हैं। चलिए, इसे और अगर आप इको कम करना चाहते हैं फिर आप सेटिंग में जाइए। अब इसको आप 20% कर दीजिए। देखिए आवाज़ में कितना चेंजिंग हो जाता है। ये पूरी तरह से नॉर्मल। और अगर आप ओरिजिनल साउंड सुनना चाहते हैं कि आपका रिकॉर्ड कैसा है, तो आप ये 0.2 सेकेंड है, इसे आप 0.1 सेकेंड कर दें, तो इसमें बिल्कुल ही इको आपको नज़र नहीं आएगा। अब तो ये ओरिजिनल साउंड हो गया। आप चाहें तो इसमें जैसा सेटिंग हो आप अपना इसे कर सकें, लेकिन अगर आपको अच्छा साउंड चाहिए तो इको वॉल्यूम को जो है या तो आप 50% रखिए या फिर आप इसे 60% रखिए। दोनों में आवाज़ बेहतर रहता है, 50, 60, 40। और अगर आपको इको डिले करना है तो 0.2 सेकेंड रहने दीजिए, इससे आपका आवाज़ बेहतर रहेगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो मैं आप तक फिर से